नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 1 इंडिया। नमस्ते यूपी के साथ मैं हूं शिल्पा। उत्तर प्रदेश के कई सारे ऐसे जिले हैं जहां पर जोरदार बारिश हो रही है। बारिश के चलते वहां पर ठंड बढ़ती चली जा रही है। जी हाँ, उसके मद्देनजर कई स्थानों पर स्कूलों को भी बंद करने का फैसला लिया गया है, क्योंकि बच्चों को सबसे ज्यादा इस दौरान परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ये देखिए तस्वीर आपके सामने, उत्तर प्रदेश के कई जिलों से ये तस्वीरें आई है जहाँ पर ओलावृष्टि हुई है। जमकर हुई बारिश की वजह से, ओलावृष्टि की वजह से ठंड में इजाफा हो गया है। और इस तरह से उत्तर प्रदेश के ऐसे कई जिले जहां बारिश और ओलावृष्टि जिस वजह से ठंड में इजाफा हुआ। और लखनऊ में आज प्राइमरी से कक्षा 8 तक के स्कूल बंद। रायबरेली में ओलावृष्टि के चलते, ठंड के चलते नर्सरी से कक्षा 12 तक के स्कूलों को बंद रखने का फैसला रखा गया है। आज स्कूल नहीं खुलेंगे। रायबरेली में ओलावृष्टि होने की वजह से किसानों की जो फसलें हैं उन्हें नुकसान पहुंचा है। रायबरेली में दरअसल कल से ही झमाझम बारिश और ओलावृष्टि होने की वजह से किसानों की माथे पर चिंताएं हैं। अमेठी में भी ठंड बढ़ गई है, जिस वजह से स्कूलों को बंद किया गया। रोहित मिश्रा हमारे साथ संवाददाता और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। रोहित, वहां पर बारिश और ओलावृष्टि के चलते किस तरह के हालात? जी बिल्कुल, मैं बताना चाहूंगा कल रात से लगातार जो है रायबरेली में बारिश हो रही है। झमाझम बारिश के साथ साथ जो है देर रात जो है ओलावृष्टि भी हुई, जिससे न सिर्फ किसानों के माथों पे सिकन देखने को मिल रहा है, बल्कि राहगीर भी परेशान हो, क्योंकि अचानक ओलावृष्टि जो हुई है, लगभग आधे घंटे तक ये ओलावृष्टि होती रही, तेज रफ्तार में ओलावृष्टि होती रही। तो कहीं ना कहीं जो ओलावृष्टि के चक्कर में जो है ठंड भी बढ़ गई है, जिससे जिलाधिकारी सुब्रत सक्सेना ने जो है रायबरेली में नर्सरी से लेकर कक्षा 12 तक के सभी बोर्डों के विद्यालयों को बंद करने का आदेश भी जारी कर दिया है। रोहित, ठंड और बारिश से तो निपट लिया जाएगा, लेकिन किसानों की फसलें जो नष्ट हुई है ओलावृष्टि के कारण, उसको लेकर क्या कुछ किया जा रहा है? जी बिल्कुल, जिस हिसाब से जब देर रात कल जो है बारिश के बाद ओलावृष्टि जब हुई, तो किसानों के माथों पे सिकन जरूर देखने को मिली। किसानों को एक उम्मीद जरूर है, जिला प्रशासन द्वारा उनको जो मुआवजा दिया जाएगा, क्योंकि उनकी फसलें जो है नष्ट हो गई हैं। ओलावृष्टि जो है काफी मात्रा में हुई है, तो कहीं ना कहीं किसानों के माथे पे सिकन जरूर देखने को मिले। उनको जिला प्रशासन से उम्मीद है कि शायद जो उनकी फसलें नष्ट हुई है उसको लेकर उनको भी मुआवजा दिया जाए। और स्कूलों में क्या अपडेट? स्कूलों को कब तक के लिए बंद किया गया है वहां पर? फिलहाल ठंड और बारिश को देखते हुए आज का दिन जो है स्कूल के नर्सरी से लेकर कक्षा 12 तक के सभी बोर्डों के स्कूलों को बंद करने का आदेश दिया गया है। वहीं जिलाधिकारी ने कहा, अगर इसी तरह का मौसम रहा तो शायद जो छुट्टियां बढ़ाई जा सकती हैं। यानी कि फिलहाल तो आज स्कूल बंद रखे गए हैं, लेकिन मौसम अगर इसी तरह का बरकरार रहता है तो छुट्टियों को बढ़ाया जा सकता है। शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी को, रायबरेली से इन तस्वीरों को रायबरेली से हम तक पहुंचाने के लिए, रोहित मिश्रा। इस तरह से तस्वीरें देखिए, जबरदस्त तरीके से वहां पर बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि होने के कारण सबसे ज्यादा नुकसान किसानों को हुआ, क्योंकि किसानों की फसलें नष्ट हुई है। नीलेश चौहान हमारे साथ, हमारे संवाददाता लखनऊ से और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं, उनका रुख करते हैं। लखनऊ में बारिश और ओलावृष्टि की किस तरह की तस्वीरें सामने आई है नीलेश? और वहां पर स्कूलों में क्या छुट्टियां डाल दी गई है ठंड के चलते, बारिश के चलते? जी देखिए, अगर हम लखनऊ की बात करें तो पिछले 24 घंटे में करीब 6 से 7 घंटे लखनऊ के अंदर बारिश हुई है और कई जगह पर ओला भी गिरे हैं। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि लखनऊ में ठंड फिर से बढ़ी है। एक बार फिर से लोग कांपते हुए देखे जा सकते हैं। अगर हम छुट्टियों की बात करें तो डीएम लखनऊ ने कल ही ये आदेश जारी कर दिया था कि 10 जनवरी तक सभी स्कूलों को बंद किया जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से भीषण ठंड पड़ रही है और मौसम जिस तरीके से बदला हुआ है और बारिश लगातार हो रही है, ऐसे में जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो स्कूल जाते हैं तो कहीं ना कहीं उनको समस्या हो। ऐसे में उनको उनकी समस्या को देखते हुए, उनके भविष्य को देखते हुए डीएम लखनऊ ने दिशा निर्देश जारी किए कि 10 जनवरी तक सभी स्कूलों को बंद किया जाएगा और जो स्कूल इनके पालन नहीं करेंगे उनके ऊपर सख्त कार्रवाई करेंगे। उसके अलावा अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में लगातार तमाम जिलों में बारिश हुई है, कई जगह पर भयानक ओलावृष्टि भी हुई है। ऐसे में पूरे उत्तर प्रदेश का एक बार फिर से माहौल बदला है, ठंड एक बार फिर से बढ़ी है। तो कहीं ना कहीं मौसम विभाग की जो चेतावनी थी वो पूरी तरीके से सही साबित हुई है। मौसम विभाग ने कहा था कि 24 से 36 घंटे उत्तर प्रदेश के मौसम में फिर से तब्दीली देखी जाएगी। तब्दीली देखी भी गई है, कई जगह पर बारिश हुई है। और अभी की अगर हम लखनऊ की बात करें तो पूरी तरीके से बादल छाए हुए हैं, अंधेरा छाया हुआ है। उसके अलावा पूरी तरीके से हवा रुकी हुई है। अगर हवा फिर से धीमे धीमे चलती है तो कहीं ना कहीं बारिश के अनुमान फिर से लगाए जा सकते हैं। इसको देखते हुए लगातार जो है स्कूलों के ऊपर नजर बनाए हुए डीएम लखनऊ उन्होंने साफ तौर पे ये कहा है कि जो भी स्कूल है, जिस तरह से आप बता रहे हैं कि स्कूलों में छुट्टी डाली गई है, लेकिन नौकरी पेशा लोगों के लिए तो दिक्कतें आती हैं। उनके सामने किस तरह की परेशानियां वहां पर, और इस बारिश के चलते वहां पर यातायात पर कैसा प्रभाव?
देखिए, अगर हम सवेरे दफ्तर जाने वाले लोगों की बात करें तो काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है, खासकर जब बारिश होती है और वो अपने घर से बाइक से निकलते हैं, तो उनको काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ता है। एक और जहाँ ठंडी हवा चलती है, दूसरी ओर पानी गिरता है, तो कहीं न कहीं भीगते हुए उनको अपने दफ्तर तक का सफ़र तय करना पड़ता है। उसके अलावा अगर हम बात करें लखनऊ की, तो यातायात व्यवस्था में भी काफ़ी असुविधा देखने को मिलती है, क्योंकि जब हाँ। बारिश होती है तो कहीं न कहीं जो अपने घर से अपने ऑफ़िस के लिए निकलने वाले लोग हैं, वो सड़क के किनारे जब उनका इंतज़ार करते हैं, तो कहीं न कहीं उनको खुले आसमान के नीचे रुकना पड़ता है। जब वो खुले आसमान के नीचे इस बूंदाबांदी के बीच रुकते हैं, तो कहीं न कहीं उनकी तबीयत खराब होने की भी आशंका बन ठीक जाती है। है। इसको देखते हुए लगातार जो है डीएम लखनऊ और तमाम जो आला अधिकारी हैं, नज़रें बनाए हुए हैं। साफ तौर पे उनका दिशा निर्देश है कि चौराहों के ऊपर अच्छी व्यवस्था की जाए, ताकि जो आने-जाने वाले यानी लोग कि हैं, उनको कोई ठीक है, समस्या का ठीक है, सामना ठीक ना है करना नीलेश, पड़े। फिलहाल प्रशासनिक लखनऊ के अंदर की व्यवस्था अगर हम को बात लेकर निगरानी रखी जा रही है और बाकायदा जीएम ने तमाम जो बीएसए हैं उनको निर्देश जारी करती हैं कि स्कूलों को वहां पर लखनऊ में 10 जनवरी तक बंद रखा जाए। शुक्रिया आपका नीलेश इस पूरी जानकारी के लिए। और बात करेंगे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य की, जो कि आज कौशांबी के दौरे पर रहेंगे। जी हां, आज डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य कौशांबी में मौजूद नजर आएंगे। उनका आज का कौशांबी का दौरा सुबह 10:20 पर कड़ाधाम पहुंचेंगे डिप्टी सीएम। वहां पर माथा टेककर शीतला माता का दर्शन करेंगे। पूर्व ब्लॉक प्रमुख स्वर्गीय राम प्रसाद के घर जाएंगे डिप्टी सीएम। सुबह 11:30 बजे का उनका कार्यक्रम है देवीगंज नीरज साहू के आवास पर जाने का। यही नहीं, दोपहर 1:30 बजे निर्माणाधीन भवन का भी स्थलीय निरीक्षण डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य करते दिखेंगे। तो इस तरह से आज सुबह 10:30 बजे के लगभग से डिप्टी सीएम का ये कार्यक्रम शुरू हो जाएगा। आशीष पांडे कौशांबी से हमारे साथ संवाददाता जुड़ रहे हैं। आशीष, डिप्टी सीएम के आज के कौशांबी दौरे के मद्देनजर वहां पर कितनी तैयारियां, किस तरह की हलचल है? बिल्कुल, प्रशासन ने भी अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर रखी है और वहाँ पे जो पहले से ही सारे प्रोग्राम तय थे कि डिप्टी सीएम सुबह 10:30 बजे के आसपास माँ शीतला का दर्शन करेंगे। फिर उसके बाद दर्शन करने के बाद वो वहाँ पूर्व ब्लॉक प्रमुख स्वर्गीय राम प्रसाद के घर भी जाएंगे और फिर 11:30 बजे नीरज साहू देवीगंज में नीरज साहू के आवास जाएंगे। फिर 1:30 बजे निर्माणाधीन भवन करेंगे, स्थलीय निरीक्षण करेंगे। पहले से ही तय था और वहाँ के जो भी कार्यकर्ता है उनसे बाद में बैठक भी करेंगे। ये पूरी पहले से ही तैयारी कर रखी है। प्रशासन ने भी अपनी पूरी तैयारी कर रखी है उनके आगमन की। ऐसे में आशीष, वहां पर सुरक्षा के मद्देनजर किस तरह के इंतजाम देखने को मिलेंगे? जी बिल्कुल, सुरक्षा के मंदिर की सुरक्षा और उनका जहाँ जहाँ भी कार्यक्रम स्थलों पे वहाँ पे कड़ी सुरक्षा एसपी के द्वारा और डीएम के द्वारा कर रखी है। डीएम वहाँ के एसपी द्वारा भी कर रहे हैं और पूरी तरह से तैयारी हो चुकी है। ठीक है, चलिए शुक्रिया आशीष, आप इस खबर पर नजर बनाए रखिए, आगे भी हम आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे। और बात करेंगे अखिलेश यादव की, जो कि आज कानपुर के दौरे पर रहेंगे। जी हां, कानपुर में वो हिंसा में मृतकों के परिजनों से मुलाकात करते दिखेंगे और इसी के मद्देनजर आज का उनका ये कानपुर का दौरा अहम माना जा रहा है। दरअसल सीएए के विरोध में हुई हिंसा में कानपुर में 3 लोगों की मौत हुई थी। बेगमपुरवा में मृतकों के परिजनों से मिलने के लिए पहुंचने का अखिलेश यादव का आज का कार्यक्रम तय है। दोपहर 12:30 बजे बेगमपुरवा कानपुर पहुंचेंगे सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव। उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम का इस तरह से आज का कानपुर का ये दौरा। हिंसा में मृतक के परिजनों से मुलाकात करने के लिए कानपुर जाएंगे आज अखिलेश यादव। दरअसल कानपुर में सीएए यानी कि नागरिकता संशोधन कानून के मुद्दे पर जिस तरह से विरोध प्रदर्शन वहां हुए थे, हिंसा भड़की थी, उसमें 3 लोगों की मौत हो गई थी। ऐसे में फिलहाल जो अपडेट है उसके मुताबिक बेगमपुरवा में मृतकों के परिजनों से मिलने के लिए अखिलेश यादव आज कानपुर का रुख करेंगे। अश्वनी निगम कानपुर से हमारे साथ संवाददाता जुड़ रहे हैं। अश्वनी, अखिलेश यादव का आज का कानपुर का दौरा, हिंसा में मृतक के परिजनों से मुलाकात के चलते आज वहां पर कितनी तैयारियां की जा रही है और वहां पर किस तरह की प्रतिक्रिया सामने आ रही है अखिलेश यादव के वहां आने को लेकर? ये अचानक प्रोटोकॉल आता है कि जो है सीएए के विरोध में जो हिंसा के दौरान बाबूपुरवा में 3 लोगों की मौत हुई थी, उसमें उनके परिजनों से मृतक के परिजनों से मिलने अखिलेश यादव पहुंच रहे हैं। तकरीबन 13 बजे के करीब वो बाबूपुरवा पहुंचेंगे और वहां पर उनके मृतकों से मिलेंगे। साथ ही ये भी जानकारी आ रही है कि जो है वहाँ पर जब मृतकों से मिलेंगे वो उन्हें 5 लाख रुपए की चेक भी देंगे। अश्विनी, ये बताया कि 3 लोगों की इस दौरान वहां कानपुर में मौत हुई थी। क्या तीनों मृतकों के परिजनों से मिलने का वहां पर मुलाकात करने का कार्यक्रम है या एक एक करके बाद में मिलेंगे और आज सिर्फ बेगमपुरवा पहुंचेंगे?
देखिए बेगम जो तीनों मृतकों की मौत हुई थी वो तीनों मृतक जो है एक ही मोहल्ले से बिलोंग करते थे और वह जहाँ पे बाबूपुरवा पहुंचेंगे वो वहीं पे ही हो सकता है कि तीनों के घर न जाकर के एक जगह पे ही वो जहाँ पे बाबूपुरवा पहुंचेंगे वहां पर तीनों मृतकों के परिवार से मिलेंगे हाँ। और उनसे मुलाकात करेंगे। ठीक है अश्विनी, बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए। वहीं राजधानी लखनऊ में तबादले किए गए हैं। जी हां, आपको बता दें जानकारी के मुताबिक 16 तबादले ये सामने आए हैं और ये तबादले हैं 16 पुलिस कांस्टेबल्स के। जिले में 2 दारोगा के कार्यक्षेत्र भी बदले गए हैं और गाजियाबाद जिले से 15 पुलिस कांस्टेबल हटा दिए गए हैं। गाजियाबाद से हटाकर इन पुलिस कांस्टेबलों को दूसरे जिलों में भेजा गया है। इसके अलावा गाजियाबाद से एक दारोगा के भी तबादले होने की खबर है। यूपी पुलिस मुख्यालय ने तबादलों की ये सूची जारी की है। ये देखिए तस्वीर में आप देख सकते हैं, ये वो सूची है जिसमें तबादलों की सारी जानकारियां रखी गई हैं, किन किन के तबादले हुए हैं। राजधानी लखनऊ में इस तरह से 16 पुलिस कांस्टेबल ऐसे जिन्हें ट्रांसफर किया गया है और जिले में 2 दारोगा के कार्यक्षेत्रों को भी बदला गया है। गाजियाबाद जिले से हटाए गए हैं इस तरह से 15 पुलिस कांस्टेबल और गाजियाबाद से हटाकर इन्हें अन्य जिलों में भेज दिया गया। वहीं वाराणसी में योगी सरकार पावन पथ बनाने के प्लान के साथ आगे बढ़ेगी। जी हां, जानकारी के मुताबिक पावन पथ से धर्मनगरी वाराणसी के 108 धार्मिक स्थल जुड़ पाएंगे। काशी विश्वनाथ, नवभौरी, मानस ज्योतिर्लिंग, नवदुर्गा समेत ऐसे 108 धार्मिक स्थल होंगे जो कि इससे जोड़े जाएंगे। जाहिर सी बात है, श्रद्धालुओं और पर्यटकों को एक पथ पर ही तमाम तीर्थ स्थलों के दर्शन की इस तरह से सुविधा मिल पाएगी। संस्कृति और पर्यटन मंत्री नीलकंठ तिवारी ने अफसरों को इस बाबत निर्देश दिए हैं। इस तरह से योगी सरकार की ये महत्वपूर्ण योजना कहा जा सकता है। वाराणसी में पावन पथ बनाने का प्लान, इस पावन पथ से धर्मनगरी वाराणसी के 108 धार्मिक स्थलों को जोड़ा जाएगा। एस के वाजपेयी हमारे साथ संवाददाता और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। वाजपेयी, पावन पथ बनाने को लेकर योगी सरकार का क्या है पूरा प्लान? बिल्कुल निश्चित तौर पर जिस तरीके से हम देखें, लगातार योगी सरकार कोशिश कर रही है कि जो भी धार्मिक स्थल हैं जो कहीं न कहीं हिंदू आस्था से जुड़े हुए हैं उनका पुनरुद्धार हो और जो उनका पौराणिक महत्व है वो वापस लौटे। साथ ही साथ जो श्रद्धालु वहां पहुंचते हैं उनको किस तरीके से सुविधा मिले। इसी क्रम में वाराणसी में योगी सरकार पावन पथ बनाने जा रही है जिसमें 108 ऐसे जो दर्शनीय स्थल होंगे, मंदिर होंगे, उनको एक साथ एक पथ पर जोड़ा जाएगा ताकि अगर कोई श्रद्धालु उसको वहां दर्शन करने पहुंचता है तो उसी पथ को पकड़कर वो सभी धार्मिक स्थलों के, मंदिरों के वो दर्शन कर सके। इसके लिए व्यवस्था की जाएगी। तो जिसको लेकर अब जो है योगी सरकार ने निर्देश जारी कर दिए हैं, जिसमें अफसरों को निर्देश हो गए हैं कि वो जो ऐसे धर्म स्थल हैं, जो मंदिर हैं, उनको चिन्हित करें और चिन्हित करने के बाद पावन पथ के लिए कार्य शुरू कर दे। तो निश्चित है कि एक हम कहें कि बड़ा निर्णय योगी सरकार ने लिया है जिसमें 108 ऐसे स्थल होंगे जो एक साथ जुड़े होंगे, जिसमें काशी विश्वनाथ से लेके नवभौरी और जो बाकी के मंदिर है, मानस ज्योतिर्लिंग, ये सभी एक साथ लाए जाएंगे। जिससे ये होगा कि ऐसे में तमाम श्रद्धालुओं को, पर्यटकों को कितनी सुविधाएं मिलेगी इस पावन पथ के निर्माण के बाद वहां? बिल्कुल, ये पावन पथ जो बनेगा उसमें दर्शन के लिए तो व्यवस्था होगी। साथ में जहां पर ये दर्शनीय स्थल है वहां पर श्रद्धालुओं के रहने और बाकी चीजों की भी व्यवस्था होगी ताकि उनको किसी प्रकार की समस्या ना हो। उसके लिए योगी सरकार काम कर रही है। तो निश्चित तौर पर बड़े पैमाने पर जो श्रद्धालु पहुंचते हैं वाराणसी, उनको कहीं न कहीं बड़ा फायदा जरूर इस निर्णय के बाद मिलेगा। जी चलिए वाजपेयी, अब हमारे साथ बने रहे, आगे भी आपसे बातचीत को जारी रखेंगे। इस तरह से पावन पथ से धर्मनगरी वाराणसी के 108 धार्मिक स्थलों को जोड़ने का यहाँ पर बात कही जा रही है और ऐसे में श्रद्धालुओं को, पर्यटकों को एक ही पथ पर सभी तीर्थ स्थलों के दर्शन करने की सुविधा मिल पाएगी। वहीं सूबे में स्वास्थ्य सेवाओं को लेकर मुख्य सचिव ने सख्त निर्देश जारी किए हैं। जी हाँ, लखनऊ से अहम खबर, सभी चिकित्सा अधिकारी अपने तैनाती स्थल पर ही अपना निवास करें। मुख्य सचिव की तरफ से यह भी कहा गया कि तैनाती स्थल छोड़ने वाले स्वास्थ्य अफसरों पर कार्रवाई की जाएगी। प्रदेश के सभी चिकित्सकों का तैनाती, इनकी अस्पतालों पर रहना इनका अनिवार्य होगा।
कमिश्नर और जीएम समय समय पर अस्पतालों का औचक निरीक्षण करने के लिए पहुंचे। तैनाती स्थल पर न मिलने वाले डॉक्टरों और चिकित्सा अधिकारियों पर कार्रवाई करने की उनकी तरफ से बात कही गई। दरअसल प्रदेश में बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं के लिए प्रदेश सरकार संकल्पित है और अपने इसी संकल्प को आगे बढ़ाते हुए मुख्य सचिव की तरफ से ये सख्त निर्देश दिए गए हैं ताकि सूबे में स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर हो सके। सभी चिकित्सा अधिकारियों को अपने तैनाती स्थल पर रहने की बात कही गई है। तैनाती स्थल को छोड़ने वाले स्वास्थ्य अफसरों पर कार्रवाई की बात कही गई है। इस तरह से प्रदेश के सभी चिकित्सकों की तैनाती अस्पतालों पर होनी अनिवार्य है। एसके वाजपेयी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। वाजपेयी, स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर करने के मकसद के साथ मुख्य सचिव की तरफ से ये जो निर्देश जारी किए गए हैं, कितना असर इनका हो पाएगा? बिल्कुल, निश्चित तौर पर अगर हम देखें जिस तरीके से उत्तर प्रदेश सरकार स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर करना चाहती है, लेकिन एक बड़ी समस्या ये होती है कि जो डॉक्टर हैं या जो चिकित्सा अधिकारी है या जो भी अस्पताल में किसी भी पद पर तैनात है, वहां से एक बड़ी शिकायत ये आती है कि वो अपने तैनाती स्थल पर नहीं रहते हैं। जब चूंकि जो स्वास्थ्य सेवाएं है वो 24 घंटे की सेवा है, जिसमें सुबह से लेकर रात तक अगर किसी भी व्यक्ति को कोई समस्या होती है तो उसको तुरंत इलाज करने के निर्देश है। लेकिन बावजूद इसके चाहे वो डॉक्टर्स हो या चिकित्सा अधिकारी हो, वो अपना स्थान छोड़ देते हैं और रात्रि निवास वो वहां नहीं करते हैं, जिसको लेकर मुख्य सचिव ने सख्त दिशा निर्देश जो भी चिकित्सा अधिकारी हैं, जो डॉक्टर्स हैं, उनको जारी किए हैं कि उनको अपने तैनाती स्थल पर ही रहना अनिवार्य होगा। अगर वो अपना तैनाती स्थल बिना किसी पूर्व सूचना, बिना किसी अनुमति के छोड़ते हैं तो ऐसी स्थिति में उनके ऊपर कार्रवाई होगी, जिसको लेकर कमिश्नर और डीएम को भी मुख्य सचिव ने निर्देशित किया है कि वो अस्पतालों का निरीक्षण करें और ये चीज सुनिश्चित करें कि जो भी डॉक्टर्स हैं या चिकित्सा अधिकारी हैं वो अपने तैनाती स्थल पर रुक रहे हैं, लोगों के इलाज में सहयोग कर रहे हैं। अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो ऐसी स्थिति में उनको चिन्हित कर उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। तो निश्चित तौर पर उद्देश्य यही है कि जहां पर भी डॉक्टर्स की तैनाती है वो वहीं पर रहें और वहां पहुंचने वाले मरीजों का त्वरित तौर पर इलाज करें। तो अगर डीएम और कमिश्नर इसका निश्चित तौर पर अगर औचक निरीक्षण करेंगे तो बड़े पैमाने पर सुधार जरूर होगा, क्योंकि इसके बाद कहीं न कहीं एक भय का माहौल जरूर होगा कि अगर वो अपना तैनाती स्थल छोड़ेंगे तो ऐसी स्थिति में उनके ऊपर कार्रवाई हो सकती है और लोगों को एक बेहतर इलाज की दिशा में कहीं न कहीं सरकार का बड़ा कदम जरूर है। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका एसके वाजपेयी इस पूरी जानकारी के लिए। तो स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर बनाने के लिए सरकार का ये बड़ा कदम, अहम कदम, मुख्य सचिव ने ये सख्त निर्देश जारी कर दिए हैं कि सभी चिकित्सा अधिकारी अपने तैनाती स्थल पर ही अपना निवास रखें। तैनाती स्थल छोड़ने वाले स्वास्थ्य अफसरों पर कड़ी कार्रवाई की बात भी कही गई है। यही नहीं, कमिश्नर और जीएम समय समय पर अस्पतालों का औचक निरीक्षण करने पहुंचे ताकि एक डर का, एक भय का माहौल रहे और काम सुचारू रूप से वहां पर होए। उन्हें इस बात का अंदेशा रहना चाहिए, इस बात का उन्हें डर रहना चाहिए कि कभी भी औचक निरीक्षण हो सकता है, ताकि वो अपनी तमाम व्यवस्थाएं दुरुस्त रखें। उधर बीजेपी नेता पंडित शर्मा ने खून से पीएम नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा है। जी हां, गाजियाबाद में लोनी विधानसभा से बीजेपी विधायक के प्रतिनिधि और बीजेपी नेता पंडित ललित शर्मा एक बार फिर से सुर्खियों में है। और सुर्खियों में इस बार इसलिए क्योंकि इस बार उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी को खून से एक पत्र लिखा है। खून से लिखे पत्र में पंडित शर्मा ने खुद को भगवान परशुराम का वंशज बताया। इस पत्र में पंडित शर्मा की तरफ से लिखा गया है कि सपरिवार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के देश हित और हिंदू हित में लाए गए सीएए का मैं समर्थन करता हूं और सभी राष्ट्रवादियों से अनुरोध करता हूं कि भारत मां के मुकुट को गौरवान्वित करने वाले पीएम मोदी के इस फैसले का समर्थन करें, इसका साथ दें। ये तस्वीर आपके सामने खून से लिखा ये पत्र गाजियाबाद में लोनी विधानसभा से बीजेपी विधायक के प्रतिनिधि और बीजेपी नेता पंडित ललित शर्मा का। पंडित ललित शर्मा एक बार फिर से सुर्खियों में, और वो इस बार इसलिए क्योंकि उन्होंने पीएम मोदी को अपने खून से ये पत्र लिखा है। आज हमने लोनी विधानसभा उत्तर प्रदेश से देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के व उनके द्वारा बनाए गए कानून सीएए के समर्थन में अपने खून से माननीय प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद पत्र लिखा है।
और मैं इस वीडियो के माध्यम से स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ देश का एक एक बच्चा, नौजवान अपने खून की एक एक बूंद इस देश के, और वह माननीय प्रधानमंत्री जो इस भारत माता के बेटे हैं, उनके लिए बिल्कुल हमेशा न्यौछावर करने के लिए तैयार है। और हम अपने आप को सौभाग्यशाली समझेंगे अगर हम देश के और माननीय प्रधानमंत्री जी के काम आ सके। वहीं गाजियाबाद में दो गुटों के बीच जमकर मारपीट की खबर सामने आई है। दोनों गुटों के बीच जमकर, ये देखिए तस्वीर आपके सामने कैसे मारपीट हुई। रोड रेज के मामले में ये मारपीट हुई है। मोहननगर अस्पताल के सामने ये पूरी घटना घटी। थाना साहिबाबाद क्षेत्र का ये मामला, और वहां मौजूद किसी शख्स ने ये पूरा मामला, ये तस्वीरें अपनी कैमरा में कैद कर ली। ये देखिए किस तरह से वहां पर रोड रेज के चलते इस मामले में दोनों गुटों के बीच काफी देर तक हंगामा होता रहा, मारपीट होती रही। और अब खबर नोएडा से, जहां पर एक कर्मचारी ने अकाउंटेंट को झूठी लूट की सूचना दी है। अकाउंटेंट को दरअसल 38 लाख की लूट की सूचना दी गई थी, लेकिन अब पता लगा है कि वो तो झूठी सूचना थी। कर्मचारी ने पुलिस को भी अलग अलग बयान दिए, जिसके बाद पुलिस को उसके ऊपर शक हुआ। अकाउंटेंट ने कर्मचारी के खिलाफ तहरीर दे दी है। गाजियाबाद से नोएडा के सेक्टर 88 पहुंचाने के लिए ये पैसे दिए गए थे, और कर्मचारी को हिरासत में लेकर पुलिस अब पूछताछ कर रही है, क्योंकि कर्मचारी ने जो अकाउंटेंट को लूट की सूचना दी थी वो झूठी निकली। चलिए इसी के साथ नमस्ते यूपी में फिलहाल बस इतना ही। आप बने रहे न्यूज़ फॉर इंडिया के साथ।